गाइस हमारे हाथ में देखिए छोटा छोटा घर है। इस घर को आज हम पेड़ के ऊपर टांगने वाले हैं। अबे साले। और इसको टांगने के बाद इसके अंदर देखेंगे क्या चिड़ै बैठती है नहीं बैठती है। खुशी क्योंकि सर्दी का मौसम चला है। सर्दी के मौसम में गाइस इसमें अगर चिड़ै बैठ जाए तो उसको काफी ज्यादा आराम मिलेगा। तो चलिए इसको पेड़ पे टांगते हैं। चलो भाई। फाइन दोस्तों, हम लोग उस पेड़ के ऊपर आ गए जिसके ऊपर काफी ज्यादा चिड़ै बैठती है और दाना चुनती है गाइस। तो इससे हम अपना प्यारा सा घर लगाते हैं। वाह। तो गाइस आपने देखा कितना प्यारा प्यारा घर हम लोग इस पेड़ के ऊपर टांगे हैं, जिसके अंदर देखते हैं, उम्मीद करते हैं कि उसके अंदर बच्चे आए चिड़ै के और अपना घोंसला बनाए और उसके अंदर रहे गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय।